आए थे ना, मेरा यहाँ पूरा बांधा हुआ था पेल्ट और बहुत तकलीफ में आए थे ओके ओके मजा है। चलिए मैडम, पहले से आप ठीक है? ठीक है, एकदम ओके है। ओके का चमत्कार है। सभी को धन्यवाद। हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे सेंटर में ईटानगर अरुणाचल प्रदेश से एक मैडम आई है हमारे पास। बात करेंगे उनसे, जानेंगे कैसी है, पहले कैसी थी, अभी क्या रिजल्ट है। चलिए उनसे बात करते हैं। हेलो मैम, नमस्ते। नमस्ते। क्या नाम है आपका? मेरा दिव्या यतिक दादर। ओके, कहाँ से आई है मैडम? मैं फिलहाल ईटानगर का है, रहती है निर्जुली। निर्जुली। तो मैडम यहाँ जब आई थी तो क्या इशू, क्या तकलीफ, क्या समस्या लेकर आई थी, हमारे जनता को बताइए। ओके जनता, हेलो व्यूअर्स, नमस्ते आप सभी को। मैं निर्जुली से जब आए थे ना, मेरा यहाँ पूरा बांधा हुआ था पेल्ट और बहुत तकलीफ में आए थे। गाड़ी में आना जाना बहुत प्रॉब्लम था और 13 बे का तकलीफ हो गया आया था। यह दर्द बहुत हुआ था। फर्स्ट डे से हमको बहुत सुकून मिला है और सेकेंड डे थर्ड डे में फुल हम अच्छा हो गया। अभी फिलहाल थोड़ा सा बाकी है यहाँ में जलन। अभी हम बहुत बॉडी हल्का सब कुछ ठीक हो गया, अभी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। और जब फर्स्ट सेकेंड डे से मेरा बदन जो एकदम कुप्पा जैसे हल्का हो गया था, इसलिए सर को भी आपको थैंक यू। वेलकम। आपका अलग सा चमत्कार है, आपका टैलेंट, आपका जो कुछ किया वाला आपका गॉड गिफ्टेड है, आपका मिरेकल से आपको मैं थैंक यू। और यहाँ का जितने भी स्टाफ लोग, बहन लोग बहुत केयरिंग है, डिसिप्लिन है, रिस्पेक्ट है। हम लोग को जितना भी ये लोग को, ये स्टाफ को बहुत अच्छा से बिहेव करता है, अच्छा से केयरिंग करता है। आप लोग सबको आप रिक्वेस्ट है, जो भी मेरे जैसे प्रॉब्लम वाला बहुत लोग होगी, आप लोग आइए बिना इंजेक्शन, बिना मेडिटेशन का साथ में यहाँ में अपना प्रैक्टिकल हमको करा रहा है। आप लोगों भी, आप लोग आइए जो तकलीफ में बेच रहा है मेरे जैसे ना, आप लोग भी यहाँ आके आप लोग का जितने भी बैक का जितने भी हाथी प्रॉब्लम को आप लोग कर सकता है। थैंक यू सभी को, धन्यवाद। ओके, तो चलिए आज ज़्यादा लेट नहीं करेंगे। आज भी मैडम को एक सेशन देना है, वो सेशन आप लोग सभी को दिखाएंगे। सारा ट्रीटमेंट, सारा थ्रस्ट, सारा एडजस्टमेंट तो नहीं दिखा सकते, लेकिन कुछ पार्ट्स, कुछ क्लिप्स आप लोगों को दिखाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम गला से स्टार्ट करेंगे, नेक से। लूज। ओके ओके, मजा लो। ओके, मजा है। अच्छा है। वेरी गुड। आगे पुड़ी है। ढीला, लूज। ओके, बस। ओके ओके, बस। लूज, बस। सब काम हो गया, नहीं पूछ रहा है। बस। ओके, बढ़िया। अभी मैडम वॉक करके देखिए, चल के देखिए कैसा लग रहा है, बॉडी कैसा है, बैठ के उठ के चेक करके देखिए। नहीं अभी ठीक है, इस वक्त ना चलने में तो मेरा ठीक है एकदम। पहले से जो हम जब फर्स्ट आया था बहुत थोड़ा सा इस साइड तेरा, तो यहाँ में उतारने मेरा प्रॉब्लम था। अभी हम उठ चुका है। यहाँ जब हम उतरेगा ना सर, यह दर्द था, जलन था, ज़्यादा दर्द था। अभी हम यहाँ उठा के ये पकड़ सकता है, घूम सकता है इसको। अभी इसमें ऐसे में ये साइड बहुत दर्द था, यहाँ तक तो उठता था ना। हाँ। अभी एकदम सेम। उस दिन ये दर्द, ये जितना उठा था ये उतना नहीं उठा था, और जबरदस्ती उठने से दर्द था। अभी दर्द नहीं है, फ्री है। फ्री है। अच्छा, एकदम जैसे करते हैं जुम्बा स्टाइल तो हुई है, जंप वगैरह। अभी ये सब भी थोड़ा दर्द था। हाँ। अभी तो दर्द नहीं होगा, एकदम परफेक्ट। अभी ओके है? हाँ ओके है।
सब वाह, कुछ वाह, ओके। वाह। यहाँ आता नहीं था, आ गया। आ गया? हाँ, अरे वाह, आ गया। ग्रेट ग्रेट ग्रेट। यहाँ होने से भी आएगा आएगा, अरे लेकिन वाह। ये स्ट्रेस वाला पहनना है अभी थोड़ा। हाँ, सही बात। एक्सरसाइज का ड्रेस नहीं ओके है ओके ओके। तो चलिए मैडम, पहले से आप ठीक हैं? ठीक है, एकदम ओके है? हाथ का चमत्कार है। सभी को धन्यवाद। थैंक यू थैंक यू।